हाँ जी, नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सबका मेरे इस YouTube चैनल पे। और आज हम आए हैं दिल्ली के मशहूर चिड़ियाघर में। बहुत ही मशहूर चिड़ियाघर बोला जाता है। यहाँ पर तरह तरह के जानवर बोले जाते हैं कि यहाँ पर हैं। तो आज हम उनको देखने आए हैं कि यहाँ पर कैसा है। और ये वीडियो जो है आप लास्ट तक देखना, बच्चे बूढ़े बड़े सभी इसको वीडियो को देखना, सबको बहुत मज़ा आने वाला है। अंत तक देखना, बिल्कुल भी स्किप मत करना। हम हर टाइप के जो जानवर यहाँ पर होंगे उसके आपको दर्शन कराएंगे, दिखाएंगे वो कैसे हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं हमारी जर्नी यहाँ से।
ये देखो भाई पीछे मगरमच्छ होंगे, मुंह खोले हुए बैठे हुए हैं। मुंह खोल के लेटे हुए हैं, बिल्कुल। बैठे नहीं हुए। हाँ बिल्कुल नकली लग रहे हैं असली, लेकिन हाँ बिल्कुल इस असली है तरह भाई। से यहाँ लोगों को डाउट है कि ये नकली हैं, हाँ। लेकिन वास्तव में ये असली लेकिन ये हमें को पता है कि असली है, लोगों को नकली लग रहे हैं। और ये रही भाई सफेद हिरण, इधर देख रहे फिर से बजाइए एक बार। हाँ तो भाई दरियाई घोड़े के पास आगे हम, पीछे आप देख रहे हैं ये, यहाँ देखिए लेट मार रहे हैं बिल्कुल आराम से। लाइफ हो तो ऐसी हो, लाइफ हो तो भाई ऐसी हो। ज्ञानेंद्र जी का कहना ये है, मजे से सो रहे हैं, ऐसे मजे से सो रहे हैं, खा रहे हैं, पी रहे हैं, सबसे बढ़िया लाइफ। लेकिन यार ये पिंजरे में भी तो बंद है ना, मतलब हाँ, एक बाड़े में, ये परेशानी दिक्कत वाली बात है। लाइफ ऐसी भी ना होनी चाहिए, इंसान को स्वतंत्र रहना चाहिए। हाँ। और ये दरियाई घोड़े का छोटा सा बच्चा देख रहे होंगे आप पीछे, खाना खा रहा है लग रहा है अभी। हाँ तो दोस्तों, हम लोगों ने आपको पूरा दिल्ली का चिड़ियाघर दिखाया। और अगर आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। और वीडियो को शेयर जरूर करना। हाँ ज़रूर।